अल्लाह आपकी मेहनत को जाया नहीं करता, आपको 100% रिटर्न कर देता है, बल्कि अच्छा रिटर्न करता है। जब यकीन हो कि जो आज हम मेहनत कर रहे हैं, हम दूर से हैं, पार से हैं, पैदल चल के आ रहे हैं, कैसे फी दे रहे हैं, घर के हालात क्या हैं, मसले कितने हैं, सर सारी थकावट उतर जाती है। अगर ये यकीन हो अल्लाह रिटर्न कर देता है, अल्लाह रिटर्न करता है। तो आप सब मेहनत कीजिए। आपको आखिरी बात ये भी सर कह दूं, हमारी नानियों दादियों से चली आ रही है, ये चाय की प्याली है ना, 4 चीजें उसमें होती है, पानी, दूध, पत्ती, चीनी, बाकी उबाला है। सर 100 बंदे बनाए ना, 100 का जायके का फर्क होगा। उसकी वजह ये है, ये जितना पैशन से बना है ना, उतना जायका चाह का जायका होता है, चाय का जायका नहीं होता। जिंदगी में जायका चाह का है, चाह जो आप उसमें अपना दिल डालते हो, जो उसमें अपना, और दुनिया के बेस्ट शेफ कुक आप निकाल लीजिए, मेरा ख्याल यही है, उनका इश्क इतना है कि जायका बन जाता है। वो हांडी नहीं बना रहे होते, वो चीज पिज्जा नहीं बना रहे होते, वो चीजें फ्राई नहीं कर रहे होते, अपनी जात को डालते हैं और वो जात का फ्लेवर आता है। आपका जो फ्लेवर है वो आपकी जात है, उसको यूनिक रखिएगा, उसको